अस्सलाम वालेकुम। नमस्कार साथियों, मेरी माएँ, मेरी बहनें और मेरे भाई और मेरे दोस्त, मैं उनसे अपील करता हूँ, सुबह 4 दिसंबर है, पोलिंग का दिन है। आप घर से निकलें, पोलिंग स्टेशन जाएं और हाथ का सामने वाला बटन दबाएं और मुमताज रियाजुद्दीन को सफल बनाएं और दिल से आप दुआ करें मुमताज रियाजुद्दीन के लिए। इंशाल्लाह मैं आपके साथ हमेशा हूँ और हमेशा बना रहूँगा। आप एक बार मुझे मौका दे के देखें। सब भाई बहनों से मेरी अपील है। नमस्कार साथियों, अभी हम मौजूद हैं सीलमपुर वार्ड नंबर 225 के अंदर। एक जनसैलाब आया हुआ है मुमताज रियाजुद्दीन को लेकर। सर, मेरा वोट कांग्रेस को, वार्ड नंबर 225 मुमताज रियाजुद्दीन को। हाँ जी, मेरा वोट रियाजुद्दीन उफ राजू भाई, मुमताज कांग्रेस। मेरा वोट कांग्रेस को। वोट 225 वार्ड, ठीक है, रियाजुद्दीन राजू को। और कोई भी आ जाए कांग्रेस की टक्कर पे, बता दे मुझे। अस्सलाम वालेकुम। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन को। मेरा वोट कांग्रेस को, मेरा वोट मुमताज रियाजुद्दीन को। जय हिंद, जय भारत। मेरा वोट मुमताज रियाजुद्दीन राजू को, कांग्रेस को। हो गया जी, ओके, डन। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन को। अस्सलाम वालेकुम। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन को, वार्ड नंबर 225, और फुल बहुमत से जिताना है इंशाअल्लाह। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन राजू को। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन राजू को। मेरा वोट कांग्रेस को, रियाजुद्दीन राजू को। कांग्रेस को। मेरा वोट कांग्रेस को, रियाजुद्दीन मुमताज को। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन राजू को। मेरा वोट कांग्रेस को, मेरा वोट कांग्रेस को, रियाजुद्दीन मुमताज को, मुमताज रियाजुद्दीन को। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन को। अस्सलाम वालेकुम। मेरा वोट मुमताज मेरा वोट रियाजुद्दीन राजू को, कांग्रेस को, सीलमपुर 225 वार्ड। अस्सलाम वालेकुम। मुमताज रियाजुद्दीन को, कांग्रेस 225 वार्ड से मेरा वोट। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन को। जय हिंद, जय भारत। अस्सलाम वालेकुम। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन कांग्रेस को। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन को। हाँ जी, मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन को। मेरा वोट मुमताज रियाजुद्दीन को, कांग्रेस से। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन राजू को। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन को। अस्सलाम वालेकुम। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे माहौल चल रहा है दिल्ली का, सीलमपुर का, तो कांग्रेस का आना ज़रूरी है। इसलिए मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन को। हाँ सर, मेरा वोट जो है भाई रियाजुद्दीन जाएगा कांग्रेस को, उर्फ राजू भाई, मुमताज रियाजुद्दीन भाई को। अस्सलाम वालेकुम। नमस्कार भाइयों, मेरा वोट कांग्रेस को, राजुद्दीन उर्फ राजू। धन्यवाद। मुमताज रियाजुद्दीन राजू। मेरा वोट रियाजुद्दीन राजू मुमताज को, कांग्रेस को। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन राजू को। मेरा वोट मुमताज रियाजुद्दीन कांग्रेस को। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन को। अस्सलाम वालेकुम। मेरा वोट मुमताज रियाजुद्दीन राजू को, कांग्रेस को। मेरा वोट कांग्रेस को, मुमताज रियाजुद्दीन को। अस्सलाम वालेकुम। मेरा वोट मुमताजुद्दीन राजू को, और इंशाअल्लाह कांग्रेस जीतेगी इंशाअल्लाह।